हाय गाइस, सो काम पे मैं पहुंच चुकी हूँ। अभी 4 मिनट रहते हैं और वो मैं 4 मिनट बाहर बैठ के ज़ाया करूँगी। मैं बिल्कुल भी 4 मिनट पहले काम शुरू नहीं करूँगी, क्योंकि क्योंकि व्हाई नॉट रिलैक्स एंड रिलैक्स बिफोर यू स्टार्ट वर्किंग। सो बैठी हुई हूँ बाहर 4 मिनट किसी तरह गुजार के, और फिर आई विल गेट इन एंड स्टार्ट माई वर्क। मौसम आज आप देखें कितना प्यारा है। स्काई, लुक एट द स्काई, ब्लू, बिल्कुल यार खूबसूरत। और आज इतनी ट्रैफिक है, इतना यहाँ पे पूरा पार्किंग लॉट जो है ना वो भरा हुआ है। ये काफ़ी बड़ा प्लाज़ा है जहाँ पे मेरी जॉब होती है। इस प्लाज़ा में आज यकीन करें मुझे, मेरा काम बहुत दूर है और मुझे पार्किंग कहीं और मिली है, क्योंकि यहाँ पे ना एक बहुत फेमस चाइनीज़ रेस्टोरेंट है। आई हैवन्ट ट्राइड इट येट, लेकिन ख़ास तौर पर लंच टाइम पर ये जो प्लाज़ा है ये बहुत भरा हुआ होता है, क्योंकि ये प्लाज़ा स्पेसिफिकली चाइनीज़ लोगों का है। वो जो अगर आप सामने देखें वो जो मार्ट बना हुआ है, दैट इज़ चाइनीज़ मार्ट, फूड मार्ट। तो ये चाइनीज़ मार्ट है, ये पूरा प्लाज़ा यहाँ पे बहुत चाइनीज़ होते हैं। किसी दिन मुझे टाइम मिलेगा तो मैं इस प्लाज़ा में जाके भी आपको दिखाऊंगी कि उसमें क्या क्या है। सो या, तो टाइम चेक करते हैं, अब 2 मिनट रह गए, तो आई थिंक 2 मिनट पहुँचने में लग जाएंगे। सो अब चलती हूँ और इंशाल्लाह विल कीप यू गाइस अपडेटेड। ओके बाय। Hi guys, I'm finally done with my day and now I'm heading to the car. It was a really, really, really busy day. Finally, it's a weekend. It's gonna be a long, long, long weekend. And yeah, तो आज एक बहुत ही मज़े का सीन था जो कि मैंने सोचा था कि मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। तो कैनेडा में जो है ना वो वुमेन राइट्स बहुत ज़्यादा हैं। ज़्यादा का मतलब ये है कि यहाँ पर अगर तो कोई वुमेन अब्यूज हो रही है वर्बली या फिजिकली, तो उसको राइट है कि यू नो शी कैन ऑप्ट टू रिपोर्ट एंड ऑप्ट टू एक्चुअली गेट रिड ऑफ द मैन। ठीक है, तो आज एक पेशेंट थी, वो आई और एंड आई फेल्ट सॉरी फॉर दैट पेशेंट, क्योंकि शी हैड 4 किड्स। ठीक है, एंड शी केम हियर back in 2013 and since then she has not been working. She's a homemaker staying home, but she was living in a joint family system. Joint family is where she was living with her sister-in-law, her mother-in-law. She had actually no permission to have education, to work and to go to any kind of volunteering activities from her husband. And so she went to ER last night because of the chest pain that she was having after an argument with her husband, and she was here in the clinic today telling me everything. And then I asked her, if what do you want us to do for you? Do you want us to you know, send you to some kind of support system? Yeah, phir we could also you know, we could also report her husband, we can give her access to all those kind of stuff. But she said no, I just want it to be documented and I don't want to take any action for now. I want things to settle down. That's what she wanted for now. And in case if he doesn't listen to me, I'm gonna go and, you know, use this authority. So be aware to all those guys, to everyone out there who thinks ke yahan par jo hai wo they can abuse their wives, because even if, and trust me, she was coming from a very isolated country. I would not name the country, but she was coming from a very isolated country, I tell you. And she knew that she has the right. So after coming here, she is now aware that she has the right and she can do all those things. So the point of sharing this story here is that I was actually glad for the fact that, you know, she stood up, but then to stay and think back because of her children. So the point of sharing here is that Canada jaise mulk mein bhi, even if you're coming from a backward country, you have all those rights. You just need to make sure that you're you know, you are aware of those rights. Aur yahan pe women rights zyada hote hain, zyada kam ki baat nahi hai, equality hoti hai. Aur yahan par jo hai wo women ko they make sure that, you know, they are not deprived of their basic stuff. Like if she has a kid, the father is responsible for the finances and stuff if they get separated and divorced, right? So these are the things that I wanted to speak about, because no matter what aware from a woman is, she has all those things, and if she's aware, she can take use of those. And I was glad that she came in and stepped up.
So yeah, it was a short story time. Now time to go home. It's almost 6 now. I'm glad that we have a long weekend, and I have a plan for this weekend. Update about what plan we have for the weekend, but it's a big plan that I have for a weekend, so stay tuned. I'm gonna have pizza today. Let's see. Let's check it out. Level ho gaya na yaar. Look at this. Yum. Guys, so this is Tim Hortons drive through. We are in the line, and Tim Hortons mein abhi jo introduce hui hai nayi cheez, that is donuts and drink cookies. We have the menu. So inka pizza bahut hi fazool hota hai. Hi guys, my iced coffee with some rain, and aaj achhi banayi hai ittefaq se coffee, warna har dafa achhi nahi banti. That's the small size in Canada. Hi guys, so main aayi hu Dollarama for some stuff. So maybe aapko andar jaake batati hu ki main kis stuff ke liye jo wo Dollarama aayi hu. So stay tuned. Cutting boards for $5. Baking stuff. Pans. ये देखिए, ये कढ़ाई है फॉर $5, बट इसमें चिपके खाना खाना आपका. Look at this. How cute. For salt, $3. So I was here to get some disposable dishes for barbecue party. लिड है इस तरह का, कुछ लेऊंगी मैं. इसकी लिड ये तो इसकी नहीं है, तो ये है लिड, और आई थिंक इसके ऊपर ये लिड आती है. अच्छा वैसे ही कुकीज़ का है, इट्स नॉट फॉर द लिड. मुझे कोई लिड वाला चाहिए. लेकिन आली कितनी क्यूट है. लेकिन मेरा मसला ये है कि मुझे लिड वाली चाहिए. अब ये तो है लिड वाली, ठीक है. अब लेकिन मसला ये है कि इसका मुझे ना साइज़ थोड़ा छोटा लग रहा है. या तो मैं दो ऐसी ले लूँ, पर इट्स नॉट वर्थ इट ना. एक बड़ी लेना बेहतर है, दो को संभालना मुश्किल होगा. तो ये डिसाइड हो गई है, ये डिसाइडेड वन डिश. पार्सन पेपर, ये सब चीज़ें तो मेरे पास अभी हैं फिलहाल. पेपर टिश्यू रोल लगाने का सिस्टमेटिक चीज़ें, थोड़ी ग्लव्स हैं, सफाई के सामान हैं सारे. ये देखिए, ये $3 का है, और ये 5 टॉवल्स का सेट है टू क्लीन योर किचन टॉप्स. पेपर टॉवल्स, ट्रैश पैन, बैम्बू टॉयलेट ब्रश, बैम्बू का इसका ये दिया हुआ है. ये कर्टन्स हैं, शावर कर्टन्स, वेरी ब्यूटीफुल डिज़ाइंस. ये कितने के हैं, $4 का एक है. और बाथरूम टॉयलेट पेपर्स, ये डिटर्जेंट्स हैं. इजी ऑफ इज़ रियली गुड फॉर योर स्टोव्स एंड ग्रिल्स. मर्फी गुड फॉर शाइनिंग योर फ्लोर्स. और ये जो पाइन सॉल होता है, ये फ्लोर क्लीनर है. और यहाँ पे जो डिश सोप चलते हैं वो दो मेन हैं, डॉन है और पामोलिव है. डॉन इज़ द बेस्ट. ये देखिए, ये मैं आपको दिखाती हूँ. ये स्प्रे है, ठीक है, उसको आप स्प्रे कर दें अपने डिशेस के ऊपर, एंड देन जस्ट वाइप इट ऑफ एंड जस्ट वॉश इट. ये देखिए, ऑर्गेनाइजर्स भी मिलते हैं डॉलरामा पे. ओह कूल, ये देखो कैसे आए हैं, फैंसी वाले हैं थोड़े से, नाइस. और ये देखो, ये $3 का है. ये वाला भी, दिस इज़ फॉर $5. And this is the laundry hamper. ये वाले ऑर्गेनाइजर्स भी हैं $4. ओके लेट्स गो. डिफरेंट काइंड्स ऑफ बास्केट्स, ये वाली नई आई हुई है,
ये करेंगे। अच्छा इसका थोड़ा सिलिकॉन सा है हैंडल। ओह वाओ दिस इज सो क्यूट स्टोरेज ऑर्गेनाइजर। वाओ यार दिस इज सो क्यूट। लेकिन मैं इसको रखूंगी कहाँ। दिस इज वेरी क्यूट बैंड्स के लिए या पेंसिल्स के लिए। नाइस Wow, look at this, so colorful. Amazing. How much is this for? For $1.75, nothing. Yaar, bahut acha hai. Very nice. Aur isme dusri shape bhi hai. Mere paas koi use nahi hai iska, warna main zarur leti. Ye bahut acha hai, lekin mere paas koi use hi nahi hai, main kya isme rakhungi. Aur ye dusre transparent wale, acrylic wale storage organizers. Acha, ye iska ye scene hota hai ki ye mil rahe hain for $2.25 दो बॉक्सेस। ये भी ऑर्गेनाइजर्स हैं, ये 375 के हैं और ये वाला एक जो है ये 175 का है, 125 का। ये वाले बहुत अच्छे हैं, मेरे पास हैं भी ये वाले 175 के। तो ये हो गए डिटर्जेंट्स द। आइस क्यूब ट्रेज, एक्रेलिक के जग भी मिल रहे हैं, ट्रेज। ये देखिए ये ट्रेज भी मिलती हैं यहाँ पे। दिस इज फॉर $5 ईच। आपका वो जग बॉटल बच्चों के। Wow, this is so cool. ये है स्टेनलेस स्टील वैक्यूम इंसुलेटेड। जैसे कैसी कैसी चीज़ें मिल जाती हैं $5। इसकी टॉप कैसा है, लेकिन मुझे इसका टॉप क्यों नहीं नज़र आया। अच्छा ये हैं हमारे जार्स। ये नए वाले आए हैं देखो, ये क्या है $5 का। उसमें टॉप लिड जो है वो इस तरह की है ग्लास की। लेट्स सी फ्रॉम दिस साइड। नाइस कूल कूल, इधर भी नज़र आ रही है। लेट्स गो अहेड। बहुत हो गया बर्तन बर्तन बर्तन। ये बोल्स नए लग रहे हैं मुझे। ये भी हैं लिड्स वाली आपकी है। चलिए मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को दिखाया था उसी तरह की एक और चीज़ आई है यहाँ पे अब नई, सर्विंग बोल्स बैम्बू ट्रे। बैम्बू ट्रे ओके, लाइक अ ट्रे विद राउंड बोल्स इन देयर। नाइस ऑल द न्यू कमर्स। यहाँ पे कुशंस, ये देखिए पिलो केसेस फॉर $4। सो इस तरह की डिफरेंट चीज़ें मिल जाती हैं। सो इट्स नॉट नेसेसरी टू गेट ऑल दीज थिंग्स फ्रॉम बैक होम इफ यू आर कमिंग फॉर द पार्टी। देखें गाइस, $3.50 फॉर दिस बॉक्स। देन इट्स स्टाइल द शॉर्ट ब्रेड इज फॉर $2.50। प्रिंस की तरह का बिस्किट इज फॉर $3. Good variety of biscuits here. For those with kids, ये देखें सो बबल की बॉटल विद द टूल इन साइड, दिस इज फॉर $4। एंड देन दिस वन इज फॉर $3। ये वाला भी है स्टिक वाला, पाकिस्तान में मिलता था ये वाला, लेकिन ये वाले नहीं मिलते थे इतने बड़े बड़े। सो किड्स सेक्शन, पॉप्सिकल्स बनाने के लिए फॉर किड्स, आइस पॉप मोल्ड्स। सो क्यूट, वेरी क्यूट। ये वाले भी हैं
so much colorful stuff. ये वाली प्लेट्स मैंने लास्ट टाइम ली थी, 250 की हैं और 24 प्लेट्स हैं इसमें। इससे बेहतर कोई डील है? ये 10 प्लेट हैं फॉर 350। नॉट पार्टी स्टफ डॉलरामा द प्लेट्स। अच्छा, ये बड़ी काम की चीज़ें मिल रही हैं यहाँ पे, पेपर बैग्स फॉर $1, $4, ग्रीटिंग कार्ड्स। गम मुझे ये, वैसे मैं बचपन में ये भी खाती थी। लेट मी जस्ट गेट टू अ पीस। ये एक खोपड़ी। डॉक्टर के डॉक्टर रूम में आ गई ना गाइस। आज मैं डॉक्टर होते हुए एक डॉक्टर के पास आई हूँ दिखाने। यार ये देखो, ये ट्यूनिंग फॉर्क होता है, ये चेक करते हैं फॉर हियरिंग। ये वाला ट्यूनिंग फॉर्क है, ये वो है टेंडन चेक रिफ्लेक्सेस देखने के लिए। When you're a doctor, ये वाला जो होता है, ये होता है जो चेक योर ईयर, ये कान चेक करने के लिए होता है, ठीक है। इसके आगे ये लगाते हैं और इसमें ना आप इसको रोटेट करते हो तो इसकी लाइट ऑन होती है। ये आँखें चेक करने के लिए होता है और ये टंग डिप्रेसर होता है, ये ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए होता है। Guys, I'm waiting for my doctor to come in। और वो जो है ना ऊपर मुझसे पूछा गया था ये क्या लगा हुआ है, मुझे नहीं पता होगा लेकिन ये स्प्रिंकलर है, इन केस इस कमरे में आग लगती है खुदा ना खास्ता तो ये पानी सारा यहाँ पे डालेगा और आग को बुझाएगा। दिस इज डॉक्टर्स रूम इन कनाडा, दैट्स हाउ डॉक्टर्स रूम लुक लाइक। ओके गाइस, अब हम डॉक्टर को दिखा दिया हमने अपने और एक अच्छे शहरी होते हुए अब हम डॉक्टर के दिखाने के बाद अब हम हम हाई फैट डाइट कोलेस्ट्रॉल खाने जा रहे हैं। सो आई विल कीप यू गाइस पोस्टेड। मैं आपको दिखाती हूँ कि एक डॉक्टर होने के नाते मैं एक डॉक्टर के पास गई और फिर मैं अब जो हूँ वो डॉक्टर के पास से आके अब मैं कोलेस्ट्रॉल खाऊंगी। ये मोटिवेशन मिली है मुझे अपने डॉक्टर से। भाई हम आए हैं यहाँ पे फॉर हलवापुरी और ये भी एक रेस्टोरेंट खुला है और बर्गर्स का मूड नहीं है इस वक्त। ऑल्दो मैं बर्गर खा सकती हूँ सुबह सुबह उठ के, लेकिन मैं अभी नहीं खा सकती। हम आए हैं इस चीज़ के लिए। Guys, we are here for halwa puri. Look at the ambiance in the restaurant. This is the restaurant where they are here for halwa puri. The board. So guys, this is a platter. Pyaaz, halwa puri. Yum. This looks so good. The puri is so good.